नमस्कार दोस्तों। अभी रिक्शे में कार्रवाई करते हुए लगता है मामला राजीनामा पे सेट हो गया है। बुलेट वाले भाईजान कोई सोर्स लगा रहे हैं, किसी को फ़ोन लगा के। अब आगे देखते हैं क्या होता है। मामला तोड़ बट्टा पे होता है या कंप्रोमाइज़ हो जाता है या फ़ाइन मारते हैं। दोनों में से क्या होता है देखते हैं। ये बोरीवली मोज प्लाजा सर्कल के पास का नज़ारा है। हमारे जितने भी यूट्यूब चैनल के दोस्तों यूट्यूब चैनल देखते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, उन लोगों को आज मैं लाइव दिखा रहा हूँ। आज दिनांक 29 बोरीवली स्टेशन। ये है बोरीवली रेलवे स्टेशन।